अभी होने वाला इसका टायर में ट्यूब डलेगा, क्योंकि टायर तो ख़त्म है, दूसरा टायर कोई उपाय करेंगे उसके बाद सोचेंगे। तब तक इसका वर्क करने के लिए अपने को टायर चाहिए, इसमें ट्यूब। तो अभी निकालते हैं, इसमें डालते हैं ट्यूब। ये आ गया व्हील बाहर बाइक की। देखो इसमें सेंटर स्टैंड तो है नहीं, इसका स्टैंड का जुगाड़ करना पड़ेगा कोई। और इस पर पहले टायर डालते हैं दोस्तों, ट्यूब। तो उसके बाद आपसे उनसे मिलता हूँ मैं। तो ये टूट जाएगा इसके अंदर, ये चेक कर लो। इसमें ट्यूब जो है लग गया था, इसमें हम आते हैं पहले हवा डाल के इस पर फिट करेंगे और इसको निकालेंगे बाहर। चेक कर लो दोस्तों, टायर में हवा भर गई, अब ट्यूब भी डल गया है। तो इसको हम लेकर के चलेंगे पहले वेल्ड पे। इसमें छेदा करवाना है, ये टैंक को जो है जुगाड़ कराना है, इसका छेदा करवा के फिक्स करना है। तो काम ज़्यादा कुछ नहीं है इसमें। वेल्ड पे 2 ठो छेदा करना है, उसको जो टैंक फिक्स करके पीछे जो इसको फिक्स करना है और इसको भी रिपेयर कराना है फटाक से। तो ये फाइनली लुक देख लो, ये चेक कर लो, चारों साइड से मज़े से चेक कर लो कैसी दिख रही है अपनी स्क्रैम्बलर।